पंजाब पांच दरियावां दी धरती, पर 2050 च सानू पीण नूं पानी भी नसीब नहीं होना। सत श्री अकाल जी, वेलकम टू दी पंजाबी बोंडर्स यूट्यूब चैनल। अज दी वीडियो च मैं गल करन वाला हाँ पंजाब दी सब तो वड्डी प्रॉब्लम बारे, जिहड़ी की है पानी दी प्रॉब्लम। यह प्रॉब्लम इन्नी कु वड्डी है कि पराली दे जलाण दा मेन कारण भी पानी ही है। सो जे तुहानूं पंजाब दी माड़ी जी फिक्र है, फिर चाहे तुसीं कोई स्टूडेंट हो, शहर च रहण वाले कोई सरकारी अफसर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, या फिर पिंड च रह के मिट्टी ना मिट्टी होने वाले किसान हो, इस वीडियो नूं एंड तक जरूर देखना, क्योंकि पंजाब नूं बचाउण लई साडे सारयां दे एफर्ट दी लोड़ है। हाँ जी, शुरू करते हैं वीडियो नूं। पहले आपां रुक कर लैंदे हां पिंडां दा। पिंडां च जिहड़ा मेन यूज हुंदा है पानी दा, ओह हुंदा है झोने करके। पंजाब जिहड़ा है ओह कदी वी झोना उगाउण वाला प्रदेश नहीं सीगा। 1970 ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਿਰਫ 7% ਏਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਉਹ ਝੋਨੇ ਦੀ ਖੇਤੀ 'ਚ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਆਇਆ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ, ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣੇ ਅਤੇ ਯੂਪੀ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਬਾਈ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਦਾ ਹੁਣ ਖਿਆਲ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ 'ਚ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ 70% ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਉਹ ਝੋਨੇ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਹੈ। ਹੁਣ ਕਿਸਾਨ ਝੋਨਾ ਕਿਉਂ ਉਗਾਉਂਦੇ ਨੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ MSP ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਮਿਨੀਮਮ ਸੈਲਿੰਗ ਪ੍ਰਾਈਸ, ਉਹ ਮੈਕਸੀਮਮ ਹੈ ਝੋਨੇ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਫਿਕਸ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਫਸਲ ਹੋਊਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਮਿਲੂਗੇ। ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਫਸਲ ਕਿੱਥੇ ਵੇਚਣੀ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਵੇਚਣੀ, ਸਰਕਾਰ ਖਰੀਦ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨ ਤੋਂ। ਹੁਣ ਝੋਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਾਣੀ ਬਹੁਤ ਖਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏਗਾ? ਪਾਣੀ ਆਏਗਾ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚੋਂ। ਜ਼ਮੀਨ 'ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਉਗਾਉਣ ਲਈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ? ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਲਾਉਣਾ ਪਏਗਾ, ਬੋਰ ਕੱਢਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਬਿਜਲੀ ਖਾਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਿਜਲੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਫਰੀ। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਲਾਉਣੇ ਟਿਊਬਵੈੱਲ, ਬਾਈ ਫਰੀ ਬਿਜਲੀ ਹੈ, ਬਸ ਵਨ ਟਾਈਮ ਕੋਸਟ ਹੈ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਲਾਉਣ ਦੀ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਆਪਣਾ ਮੁਫਤ ਹੀ ਆਉਣਾ। ਅਤੇ ਬਸ ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਹੋਣਾ। 2011 'ਚ ਗਾਣਾ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪਾਣੀ ਹੋ ਗਏ ਡੂੰਘੇ ਝੋਨਾ ਲਾਉਣਾ ਛੱਡ ਦੇਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ 2012 'ਚ ਗਾਣਾ ਆਇਆ ਕਿ ਬਾਈ ਡੂੰਘਾ ਬੋਰ ਕਰਾ ਲੈ ਬਿਨ ਮੋਟਰ ਦੇ ਸਰਨਾ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਲ ਨੇ, ਕਿ ਪਾਣੀ ਡੂੰਘੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਭਾਵੇਂ, ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਹੋਰ ਡੂੰਘੀਆਂ ਮੋਟਰਾਂ, ਹੋਰ ਡੂੰਘੇ ਟਿਊਬਵੈੱਲ, ਹੋਰ ਡੂੰਘੇ ਬੋਰ ਕਰਾਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਰਾਊਂਡ ਵਾਟਰ ਹੈ ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਜੇ 40-50 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ 15-20 ਫੁੱਟ 'ਤੇ ਆਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਸਿੰਚਾਈ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁੱਧ ਸੀਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 80 ਫੁੱਟ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਧਰਤੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁੱਕੀ ਪਈ ਆ। 2050 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਫ ਦੁਆਬੇ ਦੇ ਕੁਛ ਹਿੱਸੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿੱਥੇ ਉਪਲਬਧ ਹੋਊਗਾ, ਬਾਕੀ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਖਤਰੇ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਊਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣ ਜਾਂਦੇ ਆਪਾਂ ਕਿ ਪਰਾਲੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿਵੇਂ ਲਿੰਕਡ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮਈ 'ਚ ਹੀ ਲੋਕ ਝੋਨਾ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਮੌਨਸੂਨ ਨਹੀਂ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਲੋੜ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਆਪਾਂ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਨਾਲ ਹੀ ਕੱਢਦੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਵਾਟਰ ਦਾ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਫਿਰ 2009 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਕਲ ਆਈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਕਟ ਕੱਢਿਆ ਇੱਕ ਕਿ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਜੂਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੇ ਝੋਨਾ। ਬਿਜਾਈ ਲੇਟ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਵਾਢੀ ਵੀ ਲੇਟ ਹੋ ਗਈ ਝੋਨੇ ਦੀ। ਹੁਣ ਝੋਨੇ ਦੀ ਵਾਢੀ ਅਤੇ ਕਣਕ ਦੀ ਬਿਜਾਈ ਦੇ ਵਿਚਲਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪਰਾਲੀ ਨੂੰ ਡਿਸਪੋਜ਼ ਆਫ ਕਰਨ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਕੰਜ਼ਿਊਮਿੰਗ ਨੇ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ ਇੰਨਾ, ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਗ ਲਾ ਦਿਉ ਇਹਨੂੰ। ਦੈਟਸ ਦੀ ਈਜ਼ੀਐਸਟ ਵੇ, ਦੈਟਸ ਦੀ ਲੀਸਟ ਟਾਈਮ ਕੰਜ਼ਿਊਮਿੰਗ ਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਤਾਂ ਦੈਟਸ ਹਾਓ ਪਰਾਲੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਜ਼ ਲਿੰਕਡ ਟੂ ਦਾ ਵਾਟਰ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵੱਲ। ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਰਹਿੰਦਾ ਕਪੂਰਥਲੇ 'ਚ, ਗੋਪਾਲ ਪਾਰਕ 'ਚ। ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੋਈ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਹੈ, ਕੋਈ ਟੀਚਰ ਹੈ, ਕੋਈ ਬੈਂਕ ਦਾ ਇੰਪਲੋਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਹੈ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਹੈ। ਸਭ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਪਾਣੀ ਰੱਜ ਕੇ ਵੇਸਟ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਗੱਡੀ ਧੋਣੀ ਹੈ, ਫਰਸ਼ ਧੋਣਾ ਆ, ਕੁਛ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਸ ਰੋਜ਼ ਸਵੇਰੇ 15-20 ਮਿੰਟ ਪਾਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਰੋੜਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਹਿ ਦਿਉ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਈਗੋ ਹਰਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜੀ, ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਛੱਤਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਟੈਂਕਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮਕੈਨਿਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਲਵਾਉਂਦੇ ਕਿ ਜੇ ਟੈਂਕੀ ਭਰ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏ। ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਵਾਂ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਟੈਂਕੀਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਓਵਰਫਲੋ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਬਟ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬੜਾ ਸਸਤਾ ਮਕੈਨਿਜ਼ਮ ਲਾਉਂਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਣੀ ਭਰ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਉ।
हाँ जी ये गल होगी प्रॉब्लम की हूँ आने सोल्यूशन से बिकॉज एवरी प्रॉब्लम हैज़ अ सोल्यूशन हूँ थोड़ी इंटेंट किन्नी है उत्ते अमल करन दी दैट इज़ वॉट मैटर्स। तो पिंडा च भारत सरकार ने कृषि विज्ञान केंद्र खोले हुए ने जिदा कपूरथले च भी कृषि विज्ञान केंद्र है उत्थे स्पैशलिस्ट बैठते हैं साइंटिस्ट होंगे ने पी एच डी होल्डर होंगे ने पढ़े लिखे लोग होंगे ने किसी किसान कोई प्रॉब्लम है कोई उन्होंने बीज चाहिए ने पूछना है कि फसल च कीड़ा पै गया है तो की करना है तो वह सब सलाह जो देंगे ने कृषि विज्ञान केंद्र च मुफ्त मिलती है। ठीक है तो जेडे जिन्हें भी किसान लोग देख रहे ने ये वीडियो प्लीज़ कंसल्ट थोड़े जो नियरेस्ट KVK होगा कृषि विज्ञान केंद्र उन्होंने जाके कंसल्टेशन करो वो तुम्हें दस देने बहुत सारे तरीके इदा के जिस कि तुम झोना उगा सकते हो लेकिन घट तो घट पानी यूज़ करके। तो मैं कृषि विज्ञान केंद्र कपूरथले का काम कर रहा था उदो मैं पिंडा च घूम फिर रहा था उदो मैं कुछ लोगों को मिले जिड़े कि इंपरूव टेक्नीक्स का यूज़ करके वधिया झाड़ वधिया आउटपुट ले रहे हैं। पिछले साल भी मैं ये झोना लगाया मैं 30-31 क्विंटल एवरेज क्ढी मेन गल हैगी पानी की बचत बहुत आ एक पैसे की बचत आ 3,000-3,500 रुपया अपने खेत की लवाई आ ये 7-800 रुपए के अं खेत केर लें ये है पानी की 40-45% बचत हैगी दूजे झोने नालों क्योंकि कद करना ये कोई कद की लोड़ नहीं पैंती हल्का फुल्का पानी ला के 8 दिन भी पानी लाओ तो गुजारा होंगे। तुम मैं अपनी उदाहरण दिना कि मेरे इस पिंड ही परले बने 2 खेत आ मैं 1 महीने तो मगरों घेरे ही मैं लोग मखौल करते ही कहें भी कभी खेती हो ही नहीं सकती अग तुम हूँ जाके देख लो मेरा खेत इस पिंड के परले पासे आ वो जेडे बंदे मैं कहते ही हो नहीं सकते अज उ बंदे कहते मैं पाया की आ। दूजा मेन गल है कि तुम जे खेती पराली अग ना लाओगे तो अं ज़्यादा बेनीफिट लै सकते क्यों असी जे मित्र कीड़े सारे मार लै मुड़ के सुकी पेगी तो आप चुल्हे के आप कि बी पा लो तो उग नहीं सकता क्यों अपनी अग के नाल ही उगन शक्ति खत्म होगी असी सारा वो जो अग ला के आपकी उगन शक्ति खत्म कर दें मित्र कीड़े साढ़े मर गए इस करके साडा झाड़ तो फर्क पिया 3 साल तो 4 तो असी विचे पराली वाहे हाँ साडा झाड़ ऐटोमैटिक बदना शुरू हो गया तो पराली का जमा ही बंद हो जाए अग लगे ही ना तो साडा पंजाब पहला वागू फिर पंजाब बन सकता। दूसरी गल जी वाटर कंजरवेशन की है कि खेतों में अजक किसान इदा के व्डे व्डे पिट्स बना रहे हैं कि जिन्ना भी एक्सट्रा पानी होंगे खेतों का वो फ्लो होकर उस पिट आ जाएगा एंड दैन उस एक शाफ्ट लगी होंगी है वह उन्होंने ग्राउंड वाटर पा देगी एंड इदा नहीं है कि सीधे ग्राउंड वाटर ही पा देना उन्होंने थोड़ा जहा गैप रखना ग्राउंड वाटर लैवल तो वह सब जो डिटेल टेक्निकलिटीज़ ने तुम सिर्फ गल करनी है जाके KVK नाल वो तुहानू सब कुछ दसणगे सब कुछ तुहानू करवा के देणगे। ये टोए दे विच सानू जिमीदारां नू बहुत फायदा आ क्योंकि साडियां कणकां दे बारिश ज़्यादा आउण करके कणकां खराब हो जांदियां सी ते असीं जिहड़ा फालतू पानी आ वो टोए विच कढ दिंदे आ ते साडियां कणकां दा बचाव हो जांदा आ। सौण महीने च वैसे तां इहदे च असीं मच्छी भी रख सकदे आ ये साडा कि 2 कनाल दा टोआ ते कुछ आले दुआले पा के 2.5 कनाल थां इहनां घेरिया आ 18-20 किले का पानी ये टोए च पै जांदा जी टोए दे विच असीं पैप भी पवाए हुए आ तो पानी वाटर लैवल जिहड़ा है वह सही रहिंदा है पानी जाया नहीं जाता। सो जिन्हें भी किसान जिन्हें भी पिंड दे लोग देख रहे हैं प्लीज़ कंसल्ट योर नियरेस्ट KVK अपने नियरेस्ट कृषि विज्ञान केंद्र नाल जाके गल करो तो तुहानूं बहुत फायदा होएगा पंजाब नूं बहुत फायदा होएगा उहदे नाल। हाँ जी तो हुण आ जांदे आ शहरां वल तां शहर दे लोग जिहड़ा बेसिक जिहड़े सब तो मिनिमल चीज़ कर सकते हैं वह ये कर सकते हैं कि पानी ना रोड़न पानी वेस्ट ना करें। सो द नेक्स्ट टाइम यू गोइंग टू वॉश योर कार वॉश योर फ्लोर और योर वॉल्स जस्ट आस दिस सिंपल थिंग अपने आप में एक सिंपल जहा सवाल पूछना कि ये कार धोनी ज़्यादा जरूरी है या फिर मेरी अगली जनरेशन का पानी पीना ज़्यादा जरूरी है। तो आई होप तुम पढ़े लिखे लोग हो समझदार लोग हो थोड़ा दिमाग तुम्हें यही जवाब देगा कि कार धोनी जरूरी नहीं है फर्श धोना जरूरी नहीं है फर्श तो पोचा भी बच सकता है कार तो कपड़ा भी बच सकता है। तो बाद अपनी टंकियाँ सिस्टम लगाओ कि पानी ओवरफ्लो ना हो उस तो बाद हूँ जो तुम ये सब ऑलरेडी कर रहे हो तुम स्टिल यू वॉन्ट टू डू मोर फॉर योर मदरलैंड फॉर पंजाब तो सिंपल जी चीज़ है जो किचन जो पानी निकलता उन्होंने कहते हैं ग्रे वॉटर उस वॉटर ड्रेन च ना पाओ सीधे उस वॉटर यूज़ कर सकते हो अपनी प्लांट्स देने लिए घर च पोचा मारन या होर डिफरेंट कामों लिए। उस तो भी उपर एक चीज़ है रेन वाटर हारवेस्टिंग रेन वाटर हारवेस्टिंग की थोड़ी जी छत का जिन्ना भी पानी नीचे जा रहा है वो ड्रेन च ना जाए
वह तुहाडे घर च एक पिट बनेगा, पिट च पानी जाएगा एंड दैन दैट पिट विल रीचार्ज द ग्राउंड वाटर। थोड़ा जहा कॉस्टली है वो शायद 40,000, बट इफ यू कैन अफोर्ड इट दैन यू विल बी डूइंग अ मार्वलस जॉब फॉर योर नैक्सट जनरेशन। तो जोड़ा मोटिव से वीडियो बनाने का वही सेगा कि जिन्हें लोग यूट्यूब देखते हैं तो मे बी मैं होर लोगों तक पहुँच सका, क्योंकि मेरे गवांढ़ी जड़े ने वो तो मेरी गल नहीं सुनते। तो आई होप तुसी सुनोगे, तुसी सोचोगे पंजाब के भविख के बारे। जो करोना है ना, ये तो आऊगा चला जाऊगा, लेकिन जो पानी है जो कोई चल गया तो यह मुड़ के नहीं आना। बस यही गल्ल सी, इस वीडियो में शेयर करना, लोगों तक पहुँचाना। तो वैसे जो तुसी पहली बार देख रहे हो मेरा चैनल, तो मैं वैसे आम ए ट्रैवल यूट्यूबर, आई गो टू लाइक डिफरेंट कंट्रीज़। मैं आज तक 20 देश घूम ले ने मेरे चैनल से, रशिया तो, आइसलैंड तो, ग्रीनलैंड तो, यूरोप तो, बहुत सारिया वीडियोज़ ने। अजकल तुम घर बैठे हो वेले तो सारिया वीडियोज़ देखो तो दसना किमें लगिया। जे तुहानू वीडियो चंगी लगी हो प्लीज़ सबसक्राइब टू दी चैनल, प्रेस द बैल आइकन। मैंने इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो @_punjabi_wanderer। तो आई विल सी यू इन द नैक्सट वीडियो, गुड बाय। आस करते हैं कि आने वाले समय में यह सारे लोगों ही, भावें वह खेती करते हैं, भावें वह घरेलू वरतों लिए पानी की वरतों करते हैं, वो सुचेत हो गए तो ही असी एक कीमती सोना जिहड़ा उन्हें बचा के भविष्य वास्ते आप स्टोर करके रख सकते हैं। धन्यवाद जी।